यूट्यूब पर वीडियो को मजेदार बनाने के लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है वो है साउंड इफेक्ट। अगर आपने अपनी वीडियो में साउंड इफेक्ट यूज नहीं कर रहे हैं तो आपकी वीडियो बोरिंग बन जाएगी। इसीलिए मैंने इस वीडियो में 100+ साउंड इफेक्ट ऐड करे हैं, जिनकी लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दी है। एक बार आप सारे साउंड सुन लो और अगर आपको जो साउंड अच्छा लगे वो आप डाउनलोड कर सकते हो। Game over. A few moments later.